गुड मॉर्निंग एवरीवन, अ वेरी वॉर्म वेलकम टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू प्रेजेंट टुडे इन साइंस क्लास ऑफ स्टैंडर्ड फिफ्थ. ओके, सो बिफोर गोइंग अहेड लेट मी फर्स्ट टेल यू समथिंग रिगार्डिंग द सेम थिंग दैट इज रिगार्डिंग दैट COVID-19. आई रिक्वेस्ट यू, आई अर्ज यू टू टेक ऑल द नेसेसरी प्रिकॉशन सो दैट यू एज वेल एज योर फैमिली रिमेन्स ऑन अ सेफर साइड. ओके, गोइंग अहेड विद दिस नाउ. First and the foremost thing, since we have already started our chapter, that is your states of matter, and this is the third class today. Two classes have been already taken, and this is the third class. And remember, class, I have told you to have the reading of the chapter, and whenever we are going to have a new class, that is whenever the chapter is going to be continued further. So it is my humble request from each and every one of you to have the reading of the previous part, because all the things are interconnected only. So if you are not going to read the previous part, it will be very difficult for you to understand it. Is that clear? So if you have not read the previous part, I request you to please read it from the next class, or just pause the video for some time. First have a recapitulation of what we have done in the previous classes, and thereafter please go ahead with today's class. Okay, because the link is not going to be expired, all of you know that. So when the link is not going to be expired, so I request you to take first the recapitulation, and thereafter please go ahead with the continued part. Okay, so let us start with this, because so till here I told you yesterday what are the three different states of matter, that is your solid, liquid and gas. Okay, let me first give you a little bit of recapitulation. Here we did the different types of processes, that is your melting, evaporation, condensation and your freezing. Then we said, we have seen what is matter and how the matter, what are the two basic important properties of matter, that is occupying space and having mass. And just because of these property, basically the space which is covered, that is nothing but the volume. I also told you how to calculate the volume, and we also did that matter is anything that has mass and occupies space. Then I also told you what is this matter made up of, atoms and together molecules. Okay, and I told you the distance between any two molecules, that is known as your intermolecular spaces, and the force of attraction between any two molecules is known as your intermolecular forces of attraction. Okay, next I told you states of matter. I told you to perform this activity as well, activity number one and activity number two, that is the same thing. And then the last and the most important line, which you can see from here, a substance can exist in different states because of the differences in the arrangement of its molecules. Okay, I told you just because of the different kinds of arrangements. If you remember yesterday, I showed you two different kinds of arrangements, that was your very close arrangements just like this one, and some of the arrangements which was like this one, which I told you two molecules. Okay, so now let us start and let us see here. So this is what, this is basically the microscopic view or enlarged view of the solids or the molecules of the solids. Okay, when you are able to see here. Okay, so this is basically the molecules which are arranged very closely to each other with having very less or no. Okay, very less or no means what? If you can see, this is very less, here it is no, very less, no, here very less, no, no space. Okay, so either having very less space or occupying a greater space, both the things can be there. Okay, that is, I mean to say here, that is either these molecules will be having very little space or they will have no space at all. So intermolecular spaces are minimum in the case of solids. Okay, whereas if we go for that, since the molecules are present very close to each other and they are tightly packed, tightly packed means what? That is, they are not able to move from their position. They cannot move from here to there, here to here, or from here to here.
anywhere. They cannot move from one place to another. And since they are very much closely related to each other with very less intermolecular spaces, and that is why the intermolecular forces of attraction is maximum. Okay, मतलब जो molecules हैं उनके बीच में बहुत ही कम या नहीं के बराबर स्पेस प्रेजेंट होता है, और क्योंकि ये लोग बहुत पास पास में प्रेजेंट हैं, सो दैट इज़ वाई द इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, मतलब दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है दैट इज़ मैक्सिमम. ठीक है, एंड सिंस दे आर नॉट एबल टू मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, दे कैन ओनली वाइब्रेट एट देयर पोजिशंस. वाइब्रेट एट देयर पोजिशंस मीन्स वॉट, ये अपनी जगह पे ऐसे ही हिलते रहेंगे. ठीक है, वाइब्रेट करते रहेंगे इन दिस वे. ओके, नाउ लेट मी टेल यू द कंसेप्ट ऑफ योर, इन दोनों लोग के बीच में रिलेशनशिप क्या है, इंटरमोलिकुलर स्पेस और इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन के बीच में. इन ऑर्डर टू मेक यू अंडरस्टैंड दिस, फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट थिंग, आई एम गोइंग टू tell you a very simple example with which you will be able to understand this molecular arrangement very nicely. Okay, so the very simple example is, suppose 2 to 3 students, they are standing in a row, okay, and with their hands holding their hands and separated apart. Okay, theek hai, 3 se 4 log hain ya 4 log hain, aap aur aapke 3 aur friends, aur wo sare log kya karte hain, theek hai, ek ऐसे हाथ पकड़ करके एक दूसरे का और खड़े हो जाते हैं दूर दूर. ठीक है, अब कोई अगर बीच में से जाना चाहे, जैसे आपके और आपके बगल वाले फ्रेंड के बीच में से अगर कोई जाना चाहेगा और आपको अगर बोला गया कि आप हिल नहीं सकते हो, फिर भी आपको रोकना है, सो व्हाट यू विल डू, यू विल ट्राई योर लेवल बेस्ट, बोथ ऑफ यू, ओके, क्योंकि आप दोनों लोग के हैंड्स इस तरीके से पकड़े हुए रहेंगे. ठीक है, तो आप क्या करोगे, दोनों लोग उस पर्सन को रोकने की कोशिश करोगे, ओके, so that he may not go in from the space present in between you. लेकिन होगा क्या, क्योंकि आप लोग बहुत दूर दूर खड़े हो और खाली आपके हाथ ही कॉन्टैक्ट हैं, तो वो या तो आपके हाथ को इस तरीके से करके या तो आपके हाथ के ऊपर से वो बड़े आसानी से चला जाएगा. लेकिन इसी सिचुएशन को अगर आप थोड़ा सा ट्विस्ट कर दें, ट्विस्ट करने का मतलब है आप हाथ पकड़ करके ही खड़े होंगे, ओके, बट यू विल बी स्टैंडिंग वेरी क्लोज टू ईच अदर, एक के बगल में एक खड़े हो जाइए. And now you ask that person to go from here. So, अब इस केस में क्या होगा कि आप उसको बहुत अच्छी तरीके से रोक पाओगे और वो पर्सन वहाँ से नहीं जा पाएगा. तो मतलब क्या है, जब स्पेस ज़्यादा है तो आप फोर्स कम लगा पा रहे हो, ठीक है, लेकिन जब स्पेस कम है तो फोर्स क्या है, मैक्सिमम है. तो वैसे ही यहाँ पे भी समझने का कोशिश करिए कि when the distance between, that is the intermolecular spaces are more, the force of attraction is less. ठीक है, ये दोनों molecules क्योंकि काफ़ी दूर हैं तो इनके बीच में जो force of attraction होगा वो कम होगा, लेकिन ये दोनों पास में हैं तो इनके बीच में attraction ज़्यादा होगा, इसके बीच में attraction ज़्यादा होगा, यहाँ पे थोड़ा सा कम होगा. Is that clear? So this is how the space is inversely proportional, और आप ये भी कह सकते हो कि एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा. मतलब इफ यू ट्राई टू अंडरस्टैंड विद दिस पार्ट विच आई एम टेलिंग यू, अगर इंटरमोलिकुलर स्पेसेस ज़्यादा होंगे, मतलब दो मॉलिक्यूल्स दूर दूर प्रेजेंट होंगे, तो उनके बीच में इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा. लेकिन अगर यही मॉलिक्यूल्स काफ़ी पास में होंगे तो फिर इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा. इज दैट क्लियर? सो दिस वॉज देयर फ्रॉम माई पॉइंट ऑफ व्यू. Is that clear to all of you? Let us move ahead with some more parts. So these are the two characteristics, that is intermolecular spaces minimum and intermolecular force of attraction maximum. Okay, now see, this tight arrangement of the molecules gives solid a definite shape and volume. Okay, solids are rigid and do not flow. We can hold solids in our hand. ठीक है, अब यहाँ पे मतलब क्या है कि बेसिकली ये जो अरेंजमेंट है, क्योंकि मॉलिक्यूल्स एक जगह से दूसरे जगह यहाँ से यहाँ नहीं जा पा रहा है, तो यहाँ से यहाँ नहीं जा पा रहा है, तो ये लोग क्या है, पूरे के पूरे टाइटली पैक्ड हैं. एंड व्हेन दे आर टाइटली पैक्ड, सो व्हाट विल हैपन, दे विल नॉट बी एबल टू मूव, एंड व्हेन दे विल नॉट बी एबल टू मूव, दे विल गिव और प्रोवाइड अ पर्टिकुलर शेप एंड साइज टू दैट ऑब्जेक्ट. ठीक है, तो इसीलिए क्या होता है, सॉलिड्स का एक डेफिनेट शेप होता है,
एक डेफिनेट साइज होता है एंड दैट इज वाई दे हैव अ डेफिनेट वॉल्यूम एज वेल. ओके, डेफिनेट शेप एंड वॉल्यूम. ओके, नेक्स्ट इज एग्जाम्पल्स. कुछ भी आप ले सकते हो, जैसे हमने स्टार्टिंग में माउस लिया था, पेपर लिया था, ये सारे क्या हैं, सॉलिड्स ही हैं. ओके, नेक्स्ट इफ यू टॉक अबाउट सॉलिड्स आर रिजिड. सॉलिड्स आर रिजिड एंड डू नॉट फ्लो. रिजिड का मतलब ये होता है कि जो अपने स्टेट को चेंज न होने दे जल्दी. ठीक है, जो अपने स्टेट को चेंज न होने दे. जैसे अगर आप बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल आप यहाँ पे देखिए. ठीक है, हम क्या करते हैं, ये मैं आपको डिक्शनरी से बताता हूँ एग्जाम्पल. ये डिक्शनरी है, दिस इज सॉलिड. ओके, इफ आई एम अप्लाइंग सम फोर्स हियर, ठीक है, तो आप क्या देख रहे हो कि इसमें कोई भी चेंज नहीं हो रहा है. ठीक है, हो रहा है कुछ नहीं हो रहा. सो व्हाई दिस इज नॉट चेंजिंग, बिकॉज सॉलिड है एंड सॉलिड मीन्स मॉलिक्यूल्स बहुत ही टाइटली पैक्ड है. एंड व्हेन द मॉलिक्यूल्स आर वेरी मच टाइटली पैक्ड, सो यू विल नॉट बी एबल टू मेक एनी चेंजेस इन द शेप एंड साइज. ठीक है, क्यों? क्योंकि टाइटली पैक्ड होने की वजह से ये हार्ड होगा और रिजिड भी होगा. इज दैट क्लियर? नेक्स्ट इफ यू मूव अहेड, दे कैन नॉट फ्लो. फ्लो का मतलब जनरली होता है दे कैन मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. जैसे आप पानी फेंकेंगे तो पानी एक जगह से दूसरे जगह तक फ्लो करते हुए जाएगा. ठीक है, लेकिन आप बॉक्स फेंकोगे तो वो पूरा का पूरा बॉक्स जाएगा, वो फ्लो नहीं करेगा. इज दैट क्लियर? इट विल डायरेक्टली चेंज इट्स प्लेस फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. ठीक है, मॉलिक्यूल्स, उसके मॉलिक्यूल्स नहीं फैलते हुए जाएंगे, वो पूरा का पूरा बॉक्स, पूरा का पूरा ये डिक्शनरी या पूरा पूरा माउस, जो भी आप करोगे, ठीक है, वो पूरी की पूरी चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह चली जाएंगी. इज दैट क्लियर? सो लेट अस नाउ मूव अहेड. दिस इज द मीनिंग ऑफ रिजिड एंड कैन नॉट फ्लो. वी कैन होल्ड सॉलिड्स, ये मैंने अभी आपको दिखाई दिया. लिक्विड्स इससे थोड़ा सा कम. ओके, दैट इज जस्ट रिमेंबर क्लास व्हेन आई एम टेलिंग यू, कंपैरेटिव स्टडी करते हुए चलिएगा. सो यू विल बी एबल टू कोरिलेट सॉलिड, लिक्विड एंड गैस इन अ मच बेटर वे. ठीक है, कंपैरेटिव स्टडी का मतलब यही है कि आप सॉलिड, जैसे सॉलिड का कुछ आपने ये दो प्रॉपर्टीज पढ़ा, क्या, इंटरमोलिकुलर स्पेसेस एंड इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, तो उसको दिमाग में रखिए. और जब लिक्विड्स पढ़ रहे हैं तो उससे कोरिलेट करिए, टैली करिए कि हाँ अच्छा, सॉलिड्स में ऐसा था, लिक्विड्स में ऐसा है, गैसेस में कैसा होगा. ओके, सो इन दिस वे यू विल बी एबल टू कोरिलेट इन अ मच बेटर वे. ओके, लेट अस मूव अहेड विद दिस पार्ट. बट बिफोर गोइंग अहेड, लेट मी शेयर द स्क्रीन फर्स्ट. So what you are able to see here is that is in the solids the intermolecular space was minimum. अब यहाँ पे maximum भी नहीं है. ठीक है, तो हम maximum word ना use करके हम बोलेंगे कि the molecules are loosely packed and the intermolecular space is more than solid but less than gases. ठीक है, ये देखिए मैं आपको दिखाता. ठीक है, ट्राई टू ऑब्जर्व हियर. ओके, बट यू आर एबल टू सी हियर द मॉलिक्यूल्स आर वेरी मच क्लोजली पैक्ड, वेयर एज हियर दे आर क्वाइट फार अवे फ्रॉम ईच अदर, वेयर एज इन द केस ऑफ सॉलिड्स वेरी टाइटली पैक्ड. ओके, सो हियर इंटरमोलिकुलर स्पेस इज मैक्सिमम, इंटरमोलिकुलर स्पेस मोर देन सॉलिड्स एंड लेस देन गैसेस. और एंड व्हेन वी टॉक अबाउट द इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, सो यहाँ पे ये मिडवे, मतलब इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज लेस देन सॉलिड बट ग्रेटर देन गैसेस, क्योंकि यहाँ पे और ज़्यादा स्पेस है तो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो जाएगा और भी. ओके, नाउ सी, सो जस्ट बिकॉज टू थिंग्स व्हाट यू हैव स्टडीड हियर, दैट इज इंटरमोलिकुलर स्पेस इज मोर देन सॉलिड्स एंड लेस देन गैसेस, वेयर एज इन द केस ऑफ, so because of these two properties, that is intermolecular spaces more than solids less than gases and intermolecular forces of attraction less than solids but greater than gases, make these particles or make these molecules loosely packed. Okay, and since they are loosely packed, these molecules are able to move from one place to another. ये देखिए यहाँ तक दिखा रहा है कि ये molecules यहाँ तक अपने थोड़े दूर के आगे पीछे जा करके मूव कर सकते हैं. दैट इज दिस वन, दिस ऐसे ऐसे. एंड रिमेंबर वन मोर थिंग क्लास, दैट इज ऑल दीज मॉलिक्यूल्स दे आर नेवर इन
rest position. Okay, these molecules are always in motion. ये लोग कभी रुके हुए नहीं रहते हैं, ये हमेशा मूव करते रहते हैं. इसीलिए यहाँ पे हम मूव वर्ड न दे करके हम बोलते हैं वाइब्रेट करते हैं. क्यों? क्योंकि पोजीशन नहीं चेंज हो रही है, लेकिन यहाँ पे मॉलिक्यूल्स की पोजीशन चेंज हो जाती है. इज दैट क्लियर? ओके, नेक्स्ट. देयरफॉर द मॉलिक्यूल्स ऑफ लिक्विड मूव फ्रीली विद इन द लिक्विड. लिक्विड के अंदर ही वो क्या करते हैं? घूमते रहते हैं. Now, just because of this weak intermolecular force of attraction, they are able to occupy the shape of the container. Intermolecular force of attraction कम होने की वजह से जिस भी container में हम liquids को रखते हैं, उस liquid उस container का shape occupy कर लेता है. Is that clear? For example, this one. ठीक है, मान लीजिए हमने approximately कितना 200 ml of वाटर लिया एंड और 180 ml ऑफ वाटर लिया एंड वी स्टार्टेड फिलिंग इन थ्री डिफरेंट शेप्स ऑफ द कंटेनर्स. ओके, और इन थ्री डिफरेंट कंटेनर्स हैविंग डिफरेंट शेप. तो आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है कि ये एकदम से रेक्टेंगुलर है या फिर सिलेंड्रिकल है, ये कोनिकल है, ये फ्लास्क शेप्ड है. ठीक है, तो आप क्या देख रहे हो कि जिस भी हम कंटेनर में वो 180 ml रखेंगे, चाहे हम इसमें रखें चाहे इसमें चाहे इसमें, वो 180 ml ही रहेगा, बट द शेप ऑफ दैट लिक्विड विल चेंज एज पर द शेप ऑफ द कंटेनर. इज दैट क्लियर? नाउ लेट अस मूव अहेड. सो टेक अ ग्लास ऑफ वाटर, स्लोली ऐड 2 स्पूनफुल्स ऑफ मिल्क इनटू इट, डू नॉट स्टिर, लीव द ग्लास अनडिस्टर्ब फॉर 30 मिनट्स. द होल What do you see? The whole water in the glass becomes milky white. This is because the molecules of milk fill the space between the molecules of water. Okay? अब इस एक्टिविटी को मैं आपको स्क्रीन पे समझाता हूँ. ठीक है, कैसे समझाएंगे आपको? इस तरीके से. चलिए, let us move ahead. Draw. ओके, सो फर्स्ट आई एम गोइंग टू टेक अ शेप हियर. सपोज दिस इज अ एनी मैटर. ओके, मैटर कह लीजिए या फिर आप वाटर का एग्जांपल था ना कि वहां पे हमने वाटर में 2 स्पून ऑफ मिल्क ऐड कर दिया. ओके, सो आई एम ट्राइंग टू शो यू द सेम थिंग. Suppose for an example, the दो चीजें हैं हमारे पास. ठीक है, क्या क्या है? वाटर है एंड मिल्क है. ओके, और इन दोनों का अगर हम देखें तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे एजम्पशन करेंगे. जैसे मैथ्स में हम लोग सपोज करते हैं, तो वैसे साइंस में भी एजम्पशन करेंगे कि हम मान लेते हैं कि वाटर के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो क्या हैं? सर्कुलर हैं. ठीक, और मिल्क के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो कैसे हैं? ट्रायंगुलर हैं. ठीक है, मिल के कैसे हैं? एकदम से नहीं, ओके, मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, वो नहीं हो पा रहा है. सिंबल शेप्स. ओके, सिमिली. ओके, ये रहा डायमंड. ठीक है, इसको भूल जाइए, ये मान लेते हैं. ठीक है, Now see, so this part, that is when we are talking about.
Suppose the molecules of water, they are circular shaped, whereas the molecules of milk, they are diamond shaped. इस तरीके से, ठीक है? तो पहले हमने क्या लिया था? वाटर लिया था. उसके बाद हमने उसमें क्या किया है? टू स्पून ऑफ मिल्क ऐड किया है. तो पहले हम लोग वाटर ड्रॉ कर लेते हैं. तो वाटर के मॉलिक्यूल्स, वाटर क्योंकि क्या है, लिक्विड है, तो लिक्विड में मॉलिक्यूल्स कैसे रहेंगे? दूर दूर रहेंगे. ओके, कुछ इस तरीके से. समझ में आ रहा है आप लोग को? सपोज दीज आर द मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर, ठीक. थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ठीक है? ये हो जाएगा. क्योंकि अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा है कि द मॉलिक्यूल्स ऑफ लिक्विड्स दे आर क्लोजली पैक्ड, सॉरी लूजली पैक्ड, ठीक है? तो ये क्या है, दूर दूर हैं, तो लूजली पैक्ड हो गया. अब लूजली पैक्ड में अभी हम लोगों ने एक चीज़ और भी देखा था कि क्या है, कि दे हैव इंटरमोलिकुलर स्पेसेस मोर देन सॉलिड्स, ठीक है? तो सॉलिड से ज़्यादा स्पेस तो आप सभी लोगों को दिख ही रहा है इसमें, तो इसमें मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है. लेकिन अब इसके बाद क्या होगा वो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है? तो सपोज दीज आर द मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर, ओके. नाउ वॉट वी हैव इज वेन वी आर एडिंग 2 teaspoons ऑफ मिल्क इन टू इट, तो हम थोड़ी देर के बाद क्या देखते हैं कि पूरा का पूरा वो वाइट हो जाता है. तो सिंस द मॉलिक्यूल्स और द साइज ऑफ द मॉलिक्यूल्स आर वेरी वेरी लेस एंड दे आर वेरी वेरी स्मॉल इनफ, सो दे ऑक्यूपाई द स्पेस प्रेजेंट इन बिटवीन दीज वाटर, ठीक है? डायमंड शेप था तो हम लोग यहाँ पे डायमंड ही बनाएंगे. ठीक है, डायमंड ये कैसे बनेगा, ये शेप. ओके, सो वेन यू एड 2 spoons ऑफ मिल्क इन टू दिस, वॉट हैपन्स, ऑल द मॉलिक्यूल्स ऑफ मिल्क दे गेट स्प्रेड एंड ऑक्यूपाई द स्पेसिस विच आर प्रेजेंट इन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर एंड इन दिस वे योर एंटायर वाटर बिकम्स मिल्की. ओके, सो दिस इज हाउ द सेम थिंग हैपन्स. ओके, चलिए ये समझ में आ गया. तो इस वजह से क्या होता है, पूरा का पूरा पानी आपका क्या होता है, मिल्की हो जाता है, जस्ट बिकॉज ऑफ द एडिशन ऑफ दिस मिल्क पार्टिकल्स, ठीक है? यही सेम एग्जांपल आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ विथ द दिस पार्ट आल्सो. ओके,
Okay, so initially we have taken the liquid in which we have added 2 spoons of milk into it. So these are the molecules of water, that is liquid which we have taken. And suppose this is the molecule, this is diamond shape is representing the molecule of milk and the circular shape is representing the molecules of water. So when we have added 2 spoons of milk into this water, what will happen, since water is a liquid, it has intermolecular spaces present in between them. So just after some time, what do you find? That the spaces which are present in between these molecules, they get occupied by the molecules of milk, and as a result of which your entire water becomes milky in appearance. Okay, in the same way, second example I am giving you, the same concept here is same, but the idea is different. Okay, idea what is, when you add sugar in water or when you add salt in water, yahi same concept hai, which I was showing you here. Okay, now if you take the suppose this water represents the same, yahan pe aap milk ki jagah aap kuch aur le lijiye. Okay, suppose milk or sugar you have taken, so in that case what will happen, the कंसेप्ट गेट्स चेंज हियर. ठीक है, कंसेप्ट कुछ नहीं चेंज होगा. क्या होगा, वाटर वही था, स्पेस बीच में सभी के हैं, बट अब वो स्पेस किससे ऑक्यूपाई हो जाएंगे, शुगर के मॉलिक्यूल से. अब सॉल्ट लेंगे तो सॉल्ट के मॉलिक्यूल्स ऑक्यूपाई कर लेंगे, और यही स्पेस ऑक्यूपाई होने की वजह से क्या होता है, आपका पूरा का पूरा वाटर मिल्की हो जाएगा, सॉल्टी हो जाएगा, शुगरी हो जाएगा, स्वीटर इन टेस्ट हो जाएगा. दिस ऑल इज जस्ट बिकॉज ऑफ द spaces which are getting filled with the molecules of the substance which we are adding into it. समझ में आ गया? तो ये याद रखिएगा, यही सेम कंसेप्ट आपको नाइन्थ में भी पढ़ाया जाएगा कि जब हम पानी को चीनी को पानी में डिजॉल्व करते हैं या सॉल्ट को करते हैं तो वो गायब हो जाता है. कैसे गायब हो जाता है? ठीक है, इसीलिए गायब हो जाता है क्योंकि पानी के अंदर काफ़ी स्पेस प्रेजेंट होता है. ठीक है, और वो सारे स्पेसेस कौन ऑक्यूपाई कर लेता है, शुगर या सॉल्ट के पार्टिकल्स ऑक्यूपाई कर लेते हैं, इसीलिए वो गायब हो जाता है. समझ में आ गया? ठीक है, आगे बढ़ते हैं, टाइम कम है, आगे बढ़ते हैं. ओके, दिस वाज ओके. नेक्स्ट, लिक्विड्स फ्लो बिकॉज ऑफ द मूवमेंट ऑफ देयर मॉलिक्यूल्स. लिक्विड्स डू नॉट हैव अ डेफिनेट शेप, ये बता ही दिया. वी नीड अ कंटेनर. लिक्विड्स टेक द शेप ऑफ द कंटेनर, ये भी बता दिया. इफ़ यू पूर अ कप ऑफ वाटर इन टू डिफरेंट, ये समझा ही दिया आपको. लिक्विड्स हैव अ फिक्स्ड वॉल्यूम. अब देखिए, फिक्स्ड वॉल्यूम का कंसेप्ट वही चीज़ है कि वी हैव टेकन 180 ml ऑफ वाटर, तो वॉल्यूम तो सेम ही रहेगा, चाहे आप इसमें रखिए, चाहे आप इसमें रखिए, चाहे आप इसमें रखिए, वॉल्यूम रिमेन्स द सेम, बट द शेप इज गोइंग टू बी गेटिंग चेंज. ओके, नेक्स्ट वी हैव अ कप ऑफ वाटर. ओके, नेक्स्ट वी हैव द गैसेस हियर, मॉलिक्यूल्स. अब इसका आप सॉलिड से जस्ट अपोजिट लिख सकते हो. जैसे सॉलिड्स में आपने क्या लिखा था, इंटरमोलिकुलर स्पेसेस मैक्सिमम, तो यहाँ पे इंटरमोलिकुलर मिनिमम इन द केस ऑफ सॉलिड्स. सो गैसेस में इंटरमोलिकुलर स्पेसेस आर मैक्सिमम. ओके, नाउ मैक्सिमम मतलब वही है, ये सबसे ज़्यादा दूर दूर हैं. ठीक है, आप उसको दूसरे लैंग्वेज में ये भी बोल सकते हो कि मॉलिक्यूल्स आर वेरी मच फार अवे फ्रॉम ईच अदर. आप ये भी बोल सकते हो, आप ये भी बोल सकते हो कि इंटरमोलिकुलर स्पेसेस आर मैक्सिमम. जो आपका मन करे आप बोल सकते हो, दोनों का मतलब वही. ठीक है, सो इंटरमोलिकुलर स्पेसेस आर मैक्सिमम, वेयर एज इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज मिनिमम. ठीक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा स्पेस तो सबसे कम फोर्स. नाउ सिंस द इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज मिनिमम और लीस्ट हियर, they are the molecules which travel to larger distances. ठीक है, वो क्या काम करते हैं, काफ़ी दूर तक travel कर पाते हैं, just because of their weak intermolecular forces of attraction. क्योंकि ये एक दूसरे को बहुत ज़्यादा attract नहीं कर रहे हैं, तो इसका मन करेगा तो ये यहाँ तक चला जाएगा, इसका मन करेगा यहाँ तक चला जाएगा. क्यों? क्योंकि इन लोगों के ऊपर कोई force नहीं लग रहा है. ओके, सो देर इज़ हार्डली एनी अट्रैक्शन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स इन अ गैस. मूव अराउंड फ्रीली इन एनी डायरेक्शन. They cannot be kept in open container. They fill the entire space in a closed container. That is why gases have no fixed shape or volume. इनका कोई fixed shape या volume नहीं हो सकता है. Volume इसलिए क्योंकि देखिए कैसे समझाए, gases तो पता है, shape कुछ नहीं होता है इनका. Volume को समझाने के लिए मैं फिर से आपको एक activity बताता हूँ. ठीक है, उसके बाद ये रही है, देखिए यही एक्टिविटी है जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, एक्टिविटी नंबर 4.
सो दिस एक्टिविटी इज वॉट बेसिकली, चलिए मैं आपको यहाँ से समझाता हूँ पहले. ओके द टाइम हैज़ बीन अप हियर. ओके इट्स ऑलरेडी 30:20, 30 मिनट्स हैज़ बीन पास्ड. सो टुमारो व्हेन वी विल बी गोइंग अहेड विथ आवर नेक्स्ट पार्ट, दैट इज टुमारो आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू द एक्टिविटी एंड देयर फोर द गैसेस विल बी कम्प्लीटेड एंड देन विल बी गोइंग अहेड विद द डिफरेंट प्रोसेसेस, दैट इज इवेपोरेशन, कंडेंसेशन एंड ऑल दीज थिंग्स. ओके सो टिल देन प्लीज हैव अ थॉरो रीडिंग, प्लीज कीप ऑन रिवाइजिंग ईच एंड एवरीथिंग अगेन एंड अगेन. दैट्स ऑल फॉर टुडे, हैव अ नाइस डे एंड बी सेफ from COVID-19. Is that clear? That's all for today. Thank you and have a nice day ahead.